हाय, एक्चुअली मैं सो रहा था। सोते सोते एक मन में ख्याल आया कि मैं जब भी सोता हूँ कुछ ख्याल लेके ही सोता हूँ, कुछ सोचकर ही सोता हूँ, और जब भी उठता हूँ कुछ सोचकर उठता हूँ। ये अच्छी बात है। बुरी बात क्या है, जब मैं सोता हूँ बहुत ज़्यादा सोच लेता हूँ और उसी सोच को रात भर दिमाग के चलता चलता रहता है, और जब मैं उठता हूँ तो उसी वक्त मेरा दिमाग में होता है और नींद भी क्लियर नहीं होता है। उसको बोलते हैं ओवर थिंकिंग। फर्स्ट है थिंकिंग और सेकंड है ओवर थिंकिंग। तो ओवर थिंकिंग को हम कैसे हटाएं? जो आपका बिजनेस आइडिया है कि बिजनेस में जो भी कुछ करना चाहते हैं उसका जो भी प्रॉब्लम का सल्यूशन है उसको थोड़ा सा नोट कर लीजिए, और ज़्यादा सोच में आ रहा है तो थोड़ा सा काम पे भी लगाइए तो सही है। नहीं तो एक्चुअली हम तो स्टार्ट नहीं किए हैं ना। जो भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं कि जुड़ने वाले हैं वो थोड़ा सा स्टार्ट भी नहीं कर रहे हैं। क्या है अभी तक? तो स्टार्ट करो। सब जिसका भी वीडियो देखे वो बोलेंगे कि ज़्यादा सोचने के बाद आप एक काम करो, काम स्टार्ट कर दो, काम स्टार्ट करो। गुड नाइट।